अंडर द हुड क्या है, यहाँ पे आप इसका हुड खोलेंगे, कुछ भी नहीं है, पैक्ड है ये। इसमें 100.5 kVh की बैटरी आती है, बैटरी पैक आता है, और 93 kVh यूजेबल बैटरी है इसमें डुअल मोटर आती है, जैसे कि ये डुअल मोटर है, ये RT वर्जन है, 496 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करती है। इसमें जो स्कैट पैक आती है वो आती है 670 हॉर्स पावर के साथ। इंजन के ऑप्शंस भी आपके पास आएंगे 2026, उसको कहते हैं डो चार्जर 6 पैक। इनलाइन 6 सिलेंडर होगा, उसमें ट्विन टर्बोचार्ज जो कि 420 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करेगा, 8 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ।